जदि सांग मैंने आपको काश हो कफ छाती पूरा जमी जाइए पिलाठू बड़ समस्ते ये रेमेडी यूज करेंगे जहाँकि लक्ष्मण मिश्र घर वैद वैर रेमेडी जहाँकि 100% काम करें बहुत परीक्षित अटे। देखो गोटे चामच को आम भलसे गरम करवा गरम कर सारापर आमको दरकार पड़ो किसी गोलमरीच गोलमरीच ने भलसे गुंड करदे। फ्रेंड्स मुझे वीडियो को बेसी लंबा करनी जब किसी डिटेल्स जानवा चाहते अन्य जानवा चाहते प्लीज कमेंट करेंगे। तो गोलमरीच को भलसे आम गुंड कर सारापर अदा खंड ने गोटे इंच पाखे अदा ताकू भलसे छेची नवा छेचिक आम दुईटा आप समस्त जानते हैं अदा गोलमरीच ये सब काशपाई बहुत रामबाण पर कम करता है सहित कफ को भी काटी थाए। देखो भलसे छेची नेली छेच सारापर एवं आम चामच को जो गरम करते देखो चामच को आम 2-3 सेकेंड गरम करवा चामच पूरा भलसे गरम हो से गरम थी चामच आम देखो अदार जो छेचिक रखी रसटा को चिपुड़ी बाहर करदे अध चामच पाखापाखि आमको दरकार पड़ो अदा रस ता सहित गोटे चुटकी पाखापाखि नहीं गोलमरीच गुंड जदि पिलाମାନଙ୍କୁ दौरान क्वांटिटी कमेदेवे एवं अध चामच महू सब जिनस को भलसे मिक्स करेंगे। देखिए से सब जिन गरम होबे आम कौन करवा जो मानक काश हो जो मान कफ हो जाए आपड़ यह धीरे धीरे चाटी चाटी खाइबे दिन में 2 थर आप खाइबे गोटे दिन खातु गोटे थर भी खातु देखिए काश संगे संगे अटकी जीव आ कफ तो थरे 2 थर खाइला पूरा तल ढुकी बाहर जीव बहुत बढ़िया रेमेडी आप निहाती यूज करेंगे। जब अन्य किसी रेमेडी देखा चाहते प्लीज कमेंट।